حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم المحمد صل على محمد وعلى محمد ناد عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي صلوات پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وأصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين صلوات اچھے خاصے مومنین اس وقت موجود ہیں ایک صلوات مل جل کے آہستہ سے پڑھ دیجیے میں نے کل بھی اسی آیت کا سہارا لیا سورہ مائدہ قرآن کا پانچواں سورہ اور بڑی مشہور و معروف آیت اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ یا ایوہ الرسول بلغ اے رسول تبلیغ کر دیجئے ما انزل الیک من ربک جو آپ کے رب کی طرف سے نازل ہو چکا ہے وَإِن لَمْ تَفْعَلْ اگر آپ نے ایسا فعل انجام نہیں دیا فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ تو کوئی کار رسالت انجام نہ دیا وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ اور اے میرے حبیب گھبرانے کی بات نہیں وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ اللہ لوگوں کے شر سے آپ کو محفوظ رکھے گا اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ بے شک اللہ کافروں کی ہدایت نہیں کرتا بڑی آمادگی کے ساتھ انشاءاللہ آپ سماعت فرما رہے ہیں اور سماعت فرماتے رہیں گے کل کی گفتگو ایک منزل تک پہنچی تھی عنوان گفتگو ہے مولا علی علیہ السلام اور مولا کے کمالات بڑی توجہ آپ حضرات کی گفتگو حدیث قصہ سے کل شروع ہوئی اور یہ سلسلہ آج انشاءاللہ اپنے التوا تک پہنچے گا اور حدیث قصہ کی گفتگو کو ہم انشاءاللہ پائے تکمیل تک پہنچائیں گے آپ ہر موسم میں حدیث قصہ کی تلاوت فرماتے ہیں غم ہو یا خوشی دوستو ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے ایک سلسلہ ہوتا ہے جو چیزیں خوشیوں میں استعمال ہوتی ہیں غموں میں استعمال نہیں ہوتی مثال کے طور پر کسی کے گھر شادی ہو آپ کالے کپڑے پہن کے چلے جائیں تو برا مان جائے گا کیوں اس لیے کہ کالا لباس غم کی علامت ہے کسی کے گھر مجلس ہو اور آپ سرخ لباس پہن کے چلے جائیں تو وہ برا مان جائے گا اس لیے کہ لال لباس خوشی کی علامت ہے غم کی علامت نہیں ہے مگر حدیث کے ساتھ محفلوں میں بھی پڑھی جاتی ہے مجلسوں میں بھی پڑھی جاتی ہے اہل بیت علیہم السلام کا احسان آخر کار یہ مسئلہ سامنے کیوں آیا کہ حدیث کے ساتھ کی تلاوت مجلسوں میں بھی ہوتی ہے محفلوں میں بھی ہوتی ہے خوشی کی تاریخوں میں بھی ہوتی ہے غم کی تاریخوں میں بھی ہوتی ہے اس لیے حدیث قصہ کی تلاوت خوشی اور غم کی تاریخوں میں ہوتی ہے کہ جب یہ لوگ جمع ہوئے تو انہوں نے کیا کیا
का इन्होंने अपने शियों को याद किया। अब शियों की जिम्मेदारी है कि जब शिया जमा हो, एक सलावत पढ़े मिलजुल के, एक मंजिल तक लेके जाऊंगा आपको इंशाल्लाह। कल मैंने यहां तक बात की कि मौला अली आए, मौला हसन आए, मौला हुसैन आए और उसके बाद मौला अली आए। मौला अली जब चादर में आ गए तो थोड़ी देर गुजरी थी कि इस्मते कुल, तहारते कुल, शराफते कुल, अदालते कुल, जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शहजादी चादर के करीब तशरीफ लाएं और नबी अल्लाह से फरमाया कि बाबा जान क्या इजाजत है मैं भी ज़ेरे किसा आ जाऊं। कहां इन, अब देखिए अगर बात पहुंच गई तो यहीं से गुफ्तगू का आगाज हो जाएगा इंशाल्लाह, यहीं से बात का आगाज हो जाएगा। अगर ये बात आप तक पहुंच गई, रसूलुल्लाह कहां आए, कहा जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की चादर के नीचे। चादर काहे की होती है, लोहे की, लकड़ी की? कहा नहीं, चादर होती है कपड़े की। सलावत पढ़ दें आप, लोग किस्तों में मुझे कत्ल करेंगे शायद, लोग किस्तों में मुझे कत्ल करेंगे शायद, सबसे पहले मेरी आवाज पर तलवार दी। नसीम शाह ने कहा थोड़ा सा दूर होके आप पढ़ें, ठीक है आप एक सलावत पढ़ें तो मैं पढ़ता हूँ। देखिए ये मजलिस पढ़वाने वाली सलावत नहीं है, शर्त यह है कि वो कपड़ा मंसूब हो, मुंसलिक हो किसी अजीम शख्सियत से। नबी अल्लाह आ गए चादर के नीचे और नबी अल्लाह ने आने के बाद एक एक जब आ गए, जब पांचों, जब चारों लोग आ गए तो शहजादी आई, आने के बाद का बाबा जान क्या इजाजत है मैं भी चादर में आ जाऊं। कब बेटी तुम ना आओगी तो कौन आएगा, आओ मेरी बेटी, आओ मेरी लगते जिगर, आओ मेरी वजह। शहजादी भी चादर के नीचे, तब चादर के नीचे ये पंजतन जमा हो गए। रसूलुल्लाह ने चादर के कोने पकड़े और फरमाया परवरदिगार हा उलाए अहले बैती, ये है मेरे अहले बैत। बड़ी तवज्जो आप हजरात की, हा उलाए अहले बैती लफ्ज ये अरबी में इस्तेमाल होता है, इसका मतलब मेरे। नबी ने फरमाया ये है मेरे अहले बैत। कौन है? का मौला अली, जनाबे फातिमा, मौला हसन और मौला हुसैन। जब नबी अल्लाह ने फरमाया कि हा उलाए अहले बैती, ये है मेरे अहले बैत, आसमान पर जिब्राइल ने कहा या रब्बे व मन तहतल किसा, ए पालने वाले कौन है चादर के नीचे, ए जिब्राइल। सबकी जबान पर ये बात हो, तुम्हारी जबान से ये बात अच्छी नहीं लग रही ना, वो कैफियत अभी आप में है ही नहीं जिस कैफियत में मैं आपको लाना चाह रहा हूं। हदीस के साथ ज़हन में रखें, मैं किसी के घर रोज जाता हूं और मेरे उस घर में फैमिली ट्रम्स हैं। अगर मैं मजमे के सामने ये पूछूं कि साहब आपके बच्चे कितने हैं, तो लोग क्या कहेंगे, मौलाना दीवाने हो गए हैं, आप रोज घर में जाते हैं, इनके बच्चों से भी वाकिफ है, इनकी वाइफ से भी वाकिफ है, इनके भाइयों से भी वाकिफ है, पूरी फैमिली के बारे में जानते हैं आप। आप पूछ रहे हैं कि इनके घर में कितने लोग हैं, आसमान का जिब्राइल पूछ रहा है या रब्बे व मन तहतल किसा। मैंने कहा जिब्राइल अच्छी नहीं लग रही ये बात, कभी झूला झुलाने जाते हो तेरे सैयदा पा, कभी चक्की चलाने के लिए जाते हो। अभी तक अली को अलग देखा था, मोहम्मद को अलग देखा था, फातिमा को अलग देखा।
ये पांच के पांच चादर में है, मेरी आंखें खिया हो रही है, मैं पहचान नहीं पा रहा हूं कि आखिरकार ये है कौन। क्यों ना हुए जैसे कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, मेरे मिसरे नहीं है, अल्लामा इरफान हैदर आबदी साहब के मिसरे हैं। वो फरमाते हैं कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, अगर एक एक मोमिन बोलेगा तो इंशाल्लाह मेरा पल लेके जाऊंगा मैं आज की मजलिस में आपको। कुदरत ने कुछ इस तरह सवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। हाँ हाँ ना ना ना, अभी अभी आप तकल्लुफ कर रहे हैं, ऐसे नहीं बोलते, जरा मिलके बोलेंगे। अगर बात पहुंच रही है, अगर मैं पर्शियन में पढ़ रहा हूँ या अंग्रेजी में पढ़ रहा हूँ या फ्रेंच में पढ़ रहा हूँ तो ये मेरी मजबूरी है, मैं उर्दू में खिताबत कर रहा हूँ और आसान जबान इस्तेमाल करने का आदी हूँ। एक एक मोमिन बोलेगा तो इंशाल्लाह मेरा कलेजा पड़ेगा और मंजिले मैं आज तक लेके जाऊंगा आज के वजह जिसमें मैं आपको। कुदरत ने कुछ इस तरह संवारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद। अरे अक्सर दरे ज़हरा पे ये जिब्रील ने सोचा पैगाम किसे दूं के ये सारे हैं पालने वाले चादर के नीचे कौन है। अल्लाह ने भी तकल्लुफ नहीं किया, अल्लाह ने भी तकल्लुफ नहीं किया, जिब्रील को बता दिया, जिब्रील हम अहले बैत नबूवत व मा तनो रिसालत हम आदमत व रूहा व बारूहा व बनूहा। आज की मजलिस अभी तक तमहीद थी, बस शुरू हो गई मजलिस, इंशाल्लाह याद रखेंगे आप। बड़ी फजीलत सुनी है आपने गाजी अब्बास की। बड़ी फजीलत सुनिए ना गाजी अब्बास की। आज ये फजीलत शरण नखवी इस पूरे मजमे को तोहफा देके जा रहा है, ज़हनों में महफूज कर लीजिएगा। क्या कहा अल्लाह ने, हम फातिमा तो वह अबूहा वह बालोहा वह बनूहा नबी के होते हुए, मौला अली के होते हुए, जनाबे हसनैन के होते हुए, समझे दुनिया कि हमारे खातून की इज्जत कितनी है। वाह माशाल्लाह, मगर खातून खातून हो। चाहते तो ये तारुफ करा देते, इसमें नबी हैं, उनकी बेटी हैं, उनके दामाद हैं, उनके बेटे हैं ना। अल्लाह ने कहा हूं पाते मत हो, बाबूहा वाला वा बनूहा। अब देखे पढ़े लिखे लोग बैठे, तशरीह की जरूरत नहीं। हा अरबी में जहां लफ्ज हा इस्तेमाल होता है वहां उसके माना में इस्तेमाल होता है लफ्ज हा। हे और अलिफ किसके, ये हा की जमीर शहजादी की तरफ पलट रही है, यानी फातिमा के वालिद हैं, फातिमा के शौहर हैं, फातिमा के बेटे हैं। अल्लाह से बड़ा कोई आलिम हो ही नहीं सकता, रसूलुल्लाह से बड़ा कोई आलिम हो ही नहीं सकता। बड़ी तवज्जो आप हजरात की, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, देखिए अरबी बड़ी टिपिकल लैंग्वेज है, फारसी में तू है और शुमा है, तू एक के लिए शुमा सबके लिए, अंग्रेजी में आई है और यू है, आई एक के लिए यू सब के लिए, लेकिन अरबी जबान में ऐसा नहीं है। अगर एक होगा तो वाहिद, दो होंगे तो तस्निया, तीन होंगे तो जमा।
इब्न कहते हैं एक बेटे को, इब्नैन कहते हैं दो बेटों को, और बनुहा तीन या तीन से ज्यादा बेटे। आली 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 चादर में कितने हैं? का चादर में तो सीगा कितनों का आया? तीन या तीन से ज्यादा। भाई अल्लाह ने कहा इसमें फातिमा है उनके शौहर, इसमें फातिमा है उनके बाबा, उनके शौहर उनके बेटे। अब जो फातिमा का बाप होगा वो चादर, फातिमा का शौहर होगा वो चादर में है, जो फातिमा के बेटे हैं वो चादर में। अल्लाह ने कहा इसमें फातिमा है उनके बाबा है उनके शौहर है और उनके बेटे फातिमा के बेटे। तो मानो फातिमा जिसे अपना बेटा कहे वो भी चादर है तकदीर में। शहजादी ने मौला अब्बास को कहा मेरा बेटा है अब्बास। सीगा इस्तेमाल हुआ जमा का, फातिमा के शौहर, फातिमा के वालिद, फातिमा के बेटे। अब जिसे जहरा अपना बेटा कहे तो गाजी अब्बास भी चादर तकदीर में। बड़ी गलत जो आप हजरात की ये पांचों आ गए। एक बीबी आई, आने के बाद कहे ना नबी अल्लाह मैं भी आ जाऊं मैं भी आ जाऊं। ऐसा तो है नहीं कि औरतों का आना अलाउड नहीं था, अगर अलाउड ना होता तो शहजादी क्यों आती? कहां है आप, थक्के सोने का कसम खुदा की। ऐसा तो नहीं है कि औरतों का आना अलाउड नहीं था, था चूंकि जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बैठी। मगर नबी अल्लाह ने बताया और खवातीन और हैं, जहरा और है। नबी की सौजा, नबी की बीवी, और ऐसी वैसी बीवी नहीं, बड़ी मोहतरम बीवी, बड़ी मोहतरम सौजा। कौन? जनाबे उम्मे सलमा। कितनी फजीलतें हैं भाई जनाबे उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा की फजीलतें कौन है? वो खाक के जो खून हो गई थी आशूर के दिन, नबी अल्लाह ने जनाबे उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा को दी थी। ये अजमत है जनाबे उम्मे सलमा की। वो आई चादर के पास, क्या नबी अल्लाह इजाजत है मैं भी चादर में आ जाऊं? का उम्मे सलमा अंते अलग खैर, उम्मे सलमा तुम खैर पर हो मगर चादर में नहीं आ सकती। भाई बड़ी तवज्जो आप हजरात की, उम्मे सलमा तुम खैर पर हो मगर चादर में नहीं आ सकती। जनाबे उम्मे सलमा गई, वुजू किया तो रकत नमाज शुक्राना पढ़ने लगी। मैं आलम तसव्वुर में पहुंचा, मैंने कहा शहजादी आपको नबी अल्लाह ने चादर में आने से मना कर दिया, क्या कर रही है? कर नमाज शुक्राना पढ़ रही हूँ। मैं कर नमाज शुक्राना क्यों पढ़ रही है? कर लगी इसलिए पढ़ रही हूँ कि चादर में तो नहीं गई मगर सनद खैर लेके आई हूँ। जब मुझे खातून दाखिले किसान है तो फिर कोई और खातून दाखिले किसान कैसे हो सकती है? जब पांचों जमा हो गए, आसमान पर जिब्राइल पूछ रहा कौन है चादर के नीचे? अल्लाह ने कहा फातिमा है, उनके बाबा हैं, उनके शौहर हैं, उनके बेटे हैं। अब मैंने दे दिया इम्तिहान अपनी खिताबत का, अब आपकी समाज का इम्तिहान लेता हूं। क्या आप मुझे सुनने आए हैं या देखने आए हैं इंडिया का दाखिल कैसा होता है?
अगर सुनने आए हैं तो जुमला सर्फ कर रहा हूँ, और कद्र होगी तो दिल खुश होगा, वरना मेरा मुकद्दर है, मेरा नसीब है। जिब्रील ने कहा, एक परवरदिगार क्या इजाजत है कि मैं इनका छठा हो जाऊं? सादेशन का इस्तेमाल है, सादेशन के परवरदिगार क्या इजाजत है मैं इनका छठा हो जाऊं? अल्लाह ने कहा, जिब्रील तुम्हें इजाजत है जाओ। तो जिब्रील जैसा छठा, जिब्रील जैसा छठा अहले बैत का छठा है। जिब्रील जैसा चुनिंदा अहले बैत का छठा है। अब जिब्रील आए जमीन पर, और जमीन पाने के बाद जिब्रील ने क्या किया? जिब्रील ने जमीन पाने के बाद फजीलत बाहर सुनाई, आए चादर के अंदर सुनाई। फजीलत क्या है? कहा अल्लाह कहता है बाद सलाम के, के एलमु या मलाइकति व सुकान समावती व इज्जति व जलाली इन्नी मा खलक्तु समाम मबनियतु व अर्ज मधियतु व कब्र मुनियतु व शम्स मुजियतु व फलकन यदूर व बहरन यदरी व फलकन यसरी इल्ला फी मोहब्बते हाउलाए खमसति लजीना हुम तहत अलकिसा। सुभान अल्लाह, सारी फजीलत सुनाई बाहर। जिब्रील ने आयत सुनाई अंदर, ये जिब्रील ये समझ में नहीं आया, आयत अंदर फजीलत बाहर। कब मेरी सीरत पर अमल करो, जब अहले बैत की फजीलत की बात हो तो सबको सुनाओ, आवाज़ बुलंद सुनाओ। कब बाहर इसलिए आयत नहीं सुना रहा हूँ कि और भी हैं, कल को ये ना कहते कि हमारे लिए भी आई थी आयत, हमारे लिए भी आई थी आयत, हमारे लिए भी आई थी। अल्लाह ने क्या कहा? बड़ी तवज्जो, हदीसे किसा आपने बहुत पढ़ी है, मगर हदीसे किसा शायद जितनी बारीकी के साथ आपने मुताला ना किया हो, जितनी बारीकी के साथ मैं आपकी समातों के हवाले करने जा रहा हूँ। और अभी बीच में दरमियान में कुछ लोगों ने यह कहा था, दुआए कुमैल पढ़े, हदीसे किसा ना पढ़े, दीवाने हैं वो लोग। हदीसे किसा भी पढ़े, दुआए कुमैल भी पढ़े, और कुछ लोगों ने यह भी कहा था कि ये मोतबर नहीं है। हमारी कौम के बहुत बड़े आयतुल्लाह अमीनी, उन्होंने अपनी किताब अल फातिमा में 300 सिगा रावी, अभी अलग बहस है इल्मे रिजाल की, बहरहाल उस बहस में मैं नहीं जाना चाहता हूँ, ये अलग बहस, 300 सिगा रावी पेश किए हैं जिनसे ये रिवायत है हदीसे के साथ। अल्लाह ने आसमान पे कहा, एलमु या मलाइकती, ए मेरे मलाइका जान लो, व सुकाना समावाती, और आसमान पर मस्कन इख्तियार करने वालों, वह इज्जती व जलाली, मैं अपने इज्जत व जलाल की कसम खा के कहता हूँ, मैं कहा पालने वाले पालने वाले पालने वाले, तूने कभी सूरज की कसम खाई, कभी चांद की कसम खाई, कभी टूटते हुए सितारे की कसम खाई, कभी जमाने की कसम खाई, ए पालने वाले इज्जत व जलाल की कसम, इतनी बड़ी कसम खा रहा है, क्यों खा रहा है? तब तुम्हें पता नहीं अली की फजीलत पढ़ना है, बल्कि तक की फजीलत बयान करना है। आज की मजलिस तमीजी मजलिस है, अभी तो मैंने मजलिस शुरू नहीं की है, इंशाल्लाह कल से मजलिस शुरू होगी, बस तमीजी गुफ्तगू है। अगर आप आमादा रहे तो शायद एक गोशा आज आपको दे के जाऊं, अपने उन्वान का लाजवाब गोशा याद रखेंगे आप। अल्लाह ने कहा, एलमु या मलाइकती, ए मेरे मलाइका, वसुकान समावाती, और आसमान पे मस्कन इख्तियार करने वालों, वह इज्जती व जलाली, मैं अल्लाह अपने इज्जत व जलाल की कसम खा रहा हूं। कौन है? आसमान का फरिश्ते, जिक्र किसका है? पंचतन का। जाकिर कौन? सामईन कौन? अब भी कुछ कहने की जरूरत है? इसका मतलब यह है कि अहले बैत का जिक्र वही सुनते हैं जो फरिश्ता सिफत होते हैं, हर कोई अहले बैत का जिक्र नहीं सुन सकता। अल्लाह ने कहा, एलमु या मलाइका, थी ये मेरे मलाइका जान लो, क्या जान ले ये मलाइका, क्या फ्री बैठे हैं ये? अरे ये कहाँ है आप,
क्या फ्री बैठे हैं ये मलाइका? क्या अल्लाह ने कहा ये मलाइका जान लो? भाई आप देखें, अगर आप कहीं मसरूफ हैं तभी तो आपको मतलब चेक किया जाएगा। अल्लाह क्या कहे, ये लमू या मलाइका थी, ये मेरे मलाइका जान लो। तो क्या कर रहे हैं मलाइका? का कोई फ्री नहीं बैठा, कोई तशहुद में है, कोई सजदे में है, कोई रुकू में है, कोई खुनूत पढ़ रहा है, कोई भी फरिश्ता फ्री नहीं है। तो परवरदिगार मतलब क्या है? कोई फरिश्ता फ्री नहीं बैठा, तू कह रहा है मेरे मलाइका जान लो। मतलब ये है सजदा छोड़ो, फजीलत बंदतन सुनो, रुकू छोड़ो, फजीलत बंदतन सुनो, सजदा छोड़ो, फजीलत बंदतन सुनो, खुनूत छोड़ो, फजीलत बंदतन सुनो। मैं सुनाने जा रहा हूँ, अल्लाह जैसा जागीर है। अच्छा कुछ लोग ये कहते कि नहीं, फरिश्ते नमाज भी पढ़ रहे थे, फजीलत पंजतन भी सुन रहे थे, फरिश्ते रुकू भी कर रहे थे, फजीलत पंजतन भी सुन रहे थे। तो फिर ये बात तो मानो कि जिक्र अहले बैत से नमाजें डिस्टर्ब नहीं होती। हम तुम्हारी वो बात भी मान लेते, अल्लाह ने कहा लमू या आहा। अब गुफ्तगू आ गई इंशाल्लाह मेराज के मंजिलों पर, और यहीं से गुफ्तगू मुलतवी हो जाएगी कल पर। अल्लाह ने कहा क्या कहा आसमान पर? एलम या मलाइकती व सुकान समावाती व इज्जती व जलाली इन्नी मा खलक्तु समाम मुबनियतम वला अर्जम मधियतम वला कमरा मुनियारम वला शमस मुजियतम वला फलकन यदूर वला बहर यदरी वला फुलकन यसरी इल्ला फी मोहब्बत हाउलाइल खमसत लजीना हुम दादल किसा। मैंने सूरज पंजतन की मोहब्बत में बनाया, मैंने चांद पंजतन की मोहब्बत में बनाया, मैंने जमीन का फर्श पंजतन की मोहब्बत में मोहब्बत में बिछाया, मैंने आसमान का शामियाना पंजतन की मोहब्बत में लगाया, मैंने दरिया पंजतन की मोहब्बत में बनाए, मैंने दरियाओं में कश्तियां पंजतन की मोहब्बत में रवा की। यानी सूरज पंजतन की मोहब्बत में, चांद पंजतन की मोहब्बत में, सितारे पंजतन की मोहब्बत में, हमारे पंजतन की मोहब्बत में, तुम्हारे तो सारी कायनात सबका है वो पंजतन का। क्या किसी मौलवी का खौल नहीं, किसी खतीब की खिलावत नहीं, किसी शायर की शायरी नहीं, किसी फलसफी का फलसफा नहीं, किसी अदीब का अदब नहीं, किसी आलिम की अहमियत नहीं। अल्लाह का खौल है कि सूरज पांच की मोहब्बत में बनाया, चांद पांच की मोहब्बत में, जमीन पांच की मोहब्बत में, मैंने इतना भी बनाया है कायनात में, ये पानी पांच की मोहब्बत में, दरिया पांच की मोहब्बत में, दरियाओं में कश्तियां रवा की। तो ये पालने वाले तू भी बन जाता है कम होइए। इतने छोटे से अजाखाने में अदादारी क्यों कर रहे हैं आप? पूरे उमान में फर्श अदा बिछाइए, ये इतना छोटा सा जाकिर क्यों बुलाया, कोई बड़ा सा जाकिर बुलाइए, ये छोटे छोटे राड्स क्यों लगाए, बहुत बड़ी लाइट लगाइए, ये छोटी सी सबील क्यों लगा दी आपने, बहुत बड़ी सबील लगाइए। आप अहले बैत से मोहब्बत करते करें जी सरकार मोहब्बत करते हैं, तो मैंने कहा पूरे उमान में बिछाइए ना फर्श अदा। इतने सादा खाने में क्यों कहला के मौलाना मोहब्बत मोहब्बत हैसियत के मुताबिक होती है। बड़ी बड़ी मेराज की मंजिल पर लेके जा रहा हूं मैं मौलाना। मौलाना मोहब्बत हैसियत की बुनियाद पर होती है। हमारी जितनी हैसियत थी हमने वैसा काम किया।
मोहब्बत करता है। अल्लाह ने पांच की मोहब्बत में सारी दुनिया को खल किया। हमारी जैसी हैसियत थी, हमने वैसी मोहब्बत की। मैं शायर हूं, शायर तखयल के बुराक पे सवार होके, शायद तखयल के बुराक पर सवार होके सदियों को लम्हों में और लम्हों को सदियों में बदल देता है। मैं आलम तसव्वुर में पहुंचा। ए मेरे मालिक, ए मेरे खालिक, ए करीम, ए रहीम, ए सामे, ए समी, ए बासिर, ए बसीर, ए मुअज्जम, ए अजीम, ए मेरे पालने वाले, तू भी अल्लाह, तू भी अहले बैत का जाकिर, और मैं भी अहले बैत का जाकिर। पालने वाले, ऐसा करके तू जिक्र अहले बैत मत कर, या अली, तू जिक्र अहले बैत मत कर। शरण नखवी को करने दे, तूने शरण नखवी को जुमले भी दे दिए हैं, लफ्ज भी दे दिए हैं, फिक्र भी दे दी, अंदाज भी दे दिया। तू जिक्र अहले बैत मत कर, ये शरण नखवी का शरण नखवी। तू 30 साल 40 साल 50 साल जिंदा रहेगा। तू मिटने वाला है और जिनका जिक्र है वो मिटने वाले नहीं। तू मिटने वाला है, मिल गए, मिल गए। शरण नखवी तू मिटने वाला है, तू मौत की आगोश में बांधने वाला है, और मैं अल्लाह मिटने वाला नहीं, फना होने वाला नहीं। तो मेरे दोस्तों, ये दुनिया चाह के भी हम लोगों को तो मिटा सकती है। मैं कह यह परवरदिगार, मैं खतीब हूं ना, मुझे खिताबत आती है ना, मुझे लहजा है ना, ये एहसान है बजतन का, सब तेरा करम है कि मैं बोलने लगा हूं। मैं खिताबत करूंगा, तू अहले बैत का जिक्र न कर, कहना शरण नखवी तूफानी है, तू मौत की आगोश में जाने वाला है, तू मिटने वाला है, तू खाक में मिलने वाला है, लेकिन अहले बैत का जिक्र मैं कर रहा हूं। ए शरण नखवी, अगर तू नहीं भी मरेगा, तू नहीं भी मरेगा, जिंदा भी रहेगा, तो बड़ा खराब दौर है, बड़ा अजीब जमाना है। कोई ना कोई तेरे गले बखंदे रख के तुझे खामोश करवा सकता है, तेरे खिलाफ बोल सकता है, तुझे चुप कर सकता है। ए शरण नखवी, तू तो खामोश हो सकता है, लेकिन अगर किसी ने मुझे अल्लाह के खिलाफ बोला, तो मलकुल मौत को भेज के गला दबा दूं। मेरे खिलाफ नहीं बोल सकता कोई, और अगर बोला तो मलकुल मौत आमादा है, तैयार है। किसका जिक्र? कपंजतन का जिक्र। साखी कौन है? अल्लाह। सुनने वाला कौन? फरिश्ते। जिक्र कहां? अर्श पर। चादर कहां? शहजादी कहां? चादर के नीचे। और चादर के नीचे ये बयान फरमा रही है, यह है हदीस ए किसा, चादर के नीचे शहजादी फरमा रही है। आयत कौन सी आई? आयत कौन सी आई? आयत आई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्ज़ा अहलल बैते व युताहिरकुम तत्हीरा। ना ना ना, इतनी इतनी हल्की सलावत पढ़ेंगे तो पढ़ने को जी नहीं चाहे। आयत आ गई के ऐ अहले बैत, अल्लाह का इरादा यह है। तर्जुमा सुनेंगे आप, बड़ी तवज्जो। अहले बैत, अल्लाह का इरादा यह है कि तुम्हें वैसे पाक रखे, पाक रखे
जैसे पाक रखने का हक है, पाक करे नहीं, पाक करना और है, पाक रखना और है। मेरे पास एक रुमाल था, वो नजीस हो गया, मैंने जाके उसको धोया, तो चूंकि नजासत लग गई थी तो पाक किया, पहले से ही रखा था जिसमें कोई नजासत ही नहीं थी, कोई आलूदगी नहीं थी, कोई गंदगी नहीं थी, तो उसके लिए इस्तेमाल होगा पाक रखा। अल्लाह का इरादा है कि तुम्हें ऐसे पाक रखे जैसे पाक रखने का हक है। अनकुमुर रिस, अल्लाह तुमसे रिस को दूर रखेगा, रिज़्स को दूर रखेगा, तुम्हें ज़हमत नहीं देगा कि तुम दूर जाओ। अब एक लफ्ज़ सर्फ करने जा रहा हूं, अल्लाह तुम्हें ज़हमत नहीं देगा कि तुम रिज़्स से दूर जाओ, रिज़्स को ज़हमत देगा कि रिज़्स तुमसे दूर जाए। रिज़्स कहते किसे हैं? रिज़्स कहते हैं गंदगी को, रिज कहते हैं आलूदगी को, रिज कहते हैं नजासत को, रिज कहते हैं पलीदगी को। अल्लाह कह रहा है अहले बैत रिज तुमसे दूर रहेगा। मैं परेशान था कि आखिर ये रिज है क्या। अचानक एक दिन ख्याल आया, शरण नकवी किताबें मत ढूंढ, अकीदत की लुगत में देख ले, तेरी समझ में आ जाएगा कि रिज क्या है। का कैसे देखूं, का लफ्ज रिज पर गौर कर ले, नजासत कौन है, रिश में हो गिले, रे जीन दो जीन तीन, इस थकी थकी दांत का आदि नहीं होता सब। आपको ज़हमत नहीं देगा अल्लाह, आपको कोई ज़हमत नहीं, आप अपनी जगह रहेंगी, रिश्त आपसे दूर भागेगा, कभी खैबर में भागेगा, कभी खंदक में भागेगा, कभी बद्र में भागेगा, कभी हुनैन में भागेगा, रिश्त दूर रहेगा आपसे। बड़ी तवज्जो, अल्लाह ने कहा ए अहले बैत, पूरी गुफ्तगू एक तरफ और इस वक्त का ये जुमला एक तरफ, अभी तक की गुफ्तगू एक तरफ और ये जुमला एक तरफ। सादिक भाई जुमले का लुत्फ लेंगे इंशाल्लाह, बड़ा हसीन जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज करने जा रहा हूं। अल्लाह ने क्या कहा कि ऐ अहले बैत, अल्लाह का इरादा है कि रिज़्क को तुमसे दूर रखेगा और वैसे पाक रखेगा जैसे पाक रखने का हक है। तो ऐ परवरदिगार कितनी दूर रखेगा, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 500 किलोमीटर, यहां से जैसे मस्कत, यहां से जैसे कराची, यहां से जैसे रावलपिंडी, कितनी दूर है, यहां से जैसे इंडिया, फासला क्या है। भाई आप खामोश बैठेंगे तो वाकई मेरे दिल को तकलीफ होगी, बहुत बड़ी बात करने जा रहा हूं आपसे। भाई परवरदिगार दूर कितना रखेगा, अगर अल्लाह का दूर समझना है तो पास समझ लो, अगर अल्लाह का दूर समझना है तो अल्लाह का पास समझ लो। जनाबे आदम इस जमीन पर तशरीफ लाए और जनाबे आदम ने अपने बेटे को वसीयत की, मेरे लाल मेरे बेटा अच्छे काम करो, कयामत करीब है। नूह है, नूह ने कहा कयामत करीब है, मूसा है, मूसा ने कहा कयामत करीब है, ईसा है, ईसा ने कहा कयामत करीब है, याकूब
नारा नजफ रसा नारा होना चाहिए, दोनों हाथ उठा के दिल की गहराइयों से नारा नारा हैदरी। हम औलाद के बाजुओं को सलामत रखे। मिश्रे पढ़ूंगा मिश्रे, आप पता नहीं कि शायर नहीं है मगर मिश्रे बहुत अच्छे। अब्बास की तलवार है, अब्बास के बाजू, एक एक मोमिन बोलेगा, अब्बास की तलवार है, अब्बास के बाजू, शब्बीर का इनकार है। भाई एक एक मोमिन मिलके बोलेगा, अब्बास की तलवार है, तलवार है, तलवार है, अब्बास के बाजू, शब्बीर का इनकार है, अब्बास के बाजू। कौन है चादर के नीचे कहा पांच देखा अली का कमाल। अली की सौजा को अल्लाह ने मुतवज्जे किया और मरकज़े तकदीर बनाया। जी कमाल अली नहीं तो क्या है। लोगों की आंखों पर निफाक के ऐसे पर्दे पड़े हुए हैं कि जानते सब है मगर मानते नहीं। बहरहाल आज जो मुहर्रम चादर तथीर में हुसैन भी है रसूल भी है, घर में सब बैठे हुए हैं, मौला हसन, मौला हुसैन, मौला अली, रिसालत मआब, जिब्रील ने खबर कर्बला सुनाई, नबी रोने लगे, बेटी ने बाप की आंखों में आंसू देखे तड़प गई। बाबा रोने का सबब क्या है, बाबा गिरिए का सबब क्या है। कब बेटी फातिमा मेरे लाल हुसैन कर्बला के मैदान में 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद हो जाएगा। बाबा ये बताएं जब मेरा लाल कर्बला में शहीद होगा तो क्या मैं जिंदा होंगी। कहने बेटी फातिमा तुम ना होगी। क्या तो बाबा ये बताइए कि आप होंगे जब मेरा लाल कर्बला के मैदान में शुरू के कुल खंजर के नीचे अपनी शहादत पेश कर रहा होगा तो क्या आप होंगे। कहने बेटी फातिमा मैं भी ना होगा। क्या बाबा ये बताइए कि अली होंगे। क्या बाबा अली भी, क्या बेटी अली भी नहीं होंगे। क्या बाबा ये बताइए कि हसन होंगे। दो मुहर्रम है आज, रोने के लिए इतना ही काफी है। साल भर जिन दिनों का इंतजार किया आपने, जिन अय्याम का इंतजार किया वो कितनी तेजी के साथ गुजर रहे हैं। कल पहली मुहर्रम थी, आज दूसरी मुहर्रम का दिन गुजर गया, 3 की शब आ गई। आका हुसैन हमारे दरमियान तशरीफ लाते हैं या होंगे। कितनी तुंद रफ्तारी के साथ ये अय्याम गुजरते हैं। साल भर हमें इंतजार रहता है अय्याम रज़ा का। हुसैन हम बैठे हुए हैं आपकी खिदमत में नजराना अकीदत पेश करने के लिए। आका आंसुओं का नजराना है हमारे पास, कबूल फरमाइए। कबाब ये बताइए क्या बेटा हसन होंगे। कन्ना मेरी लाडली हसन भी ना होंगे। तड़प के कहती है माँ अजीब उठी माँ के तले जैसे। शहजादी शहजादी ने न जाने कितनी तड़प के साथ ये जुमला कहा होगा कि बाबा मेरे लाल को लाएगा तो। बाबा मेरे लाल को लाएगा कौन। नबी ने फरमाया बेटी फातिमा अल्लाह कौन पैदा करे जिसके जवान तेरे जवानों को रोएंगे, जिसके बुजुर्ग तेरे बुजुर्गों को रोएंगे, जिसकी बच्चियां तेरी बच्चियों को रोएंगी, जिसकी खवातीन तेरी खवातीन को रोएंगी, जिसके बच्चे तेरे बच्चों को रोएंगे। अल्लाह कौन पैदा करेगा। यहां तक हदीस आ गई, यहां तक रिवायत आ गई कि अल्लाह कौन पैदा करेगा।
सरकारे करबला अपनी जगह से बुलंद हुई। फरमाते ना ना जाना आप क्या दीजिएगा मेरे चाहने वालों को, बस एक मंजिल दिखाना है और मसाइल तमाम। बाबा नाना जान आप क्या दीजिएगा मेरे चाहने वालों को, कहा हुसैन शाफा महशर हूँ, तेरे चाहने वालों की शिफात कराऊंगा। बाबा से मुखातिब होके कहते बाबा आप क्या दीजिएगा मेरे चाहने वालों को, बेटा हुसैन साथी कौशल हूँ, सबसे पहले तेरे रोने वालों को सैराब करूंगा, तेरे अजादारों को सैराब करूंगा। मौला हसन से फरमाते भाई आप क्या दीजिएगा मेरे चाहने वालों को, जनाब हसन ने फरमाया भाई जवानों के जन्नत का सरदार मैं भी हूँ, तेरे चाहने वालों को जन्नत में लेके जाऊंगा। मेरे दोस्तों जुमला सुनेंगे कसम खुदा की, आज की मजलिस में दो मुहर्रम गुजर रही है, आज की मजलिस में बहुत बड़ा जुमला है रोने के लिए। जनाबे हुसैन ने नबी से सवाल किया मगर अपनी जगह खड़े रहे, मौला अली से सवाल किया मगर अपनी जगह खड़े रहे, मौला हसन से सवाल किया मगर अपनी जगह खड़े रहे। अब हुसैन का अंदाज बदला, हुसैन आहिस्ता आहिस्ता अपने हाथों को फैलाए हुए जनाबे ज़हरा के पास पहुंचे, गले में पानी डाल ली, ए अम्मा आप क्या कीजिएगा मेरे जाने वालों। शहजादी ने फरमाया हुसैन जब तक तेरा एक एक चाहने वाला जन्नत में ना पहुंचेगा जन्नत में ना जाऊंगी, तेरे जन्नत पर बाल बिगड़ाए हुए खड़ी हो जाऊंगी, कहूंगी ए परवरदिगार। पहले मेरे हुसैन के अदादार जाएंगे। वही बीवी है, कल मैंने जुमला पढ़ा था 10 मुहर्रम तक अगर पढ़ूं उस जुमले को तो जुमले की कैफियत खत्म नहीं होती। पुरसा लेने के लिए कभी भी किसी के वारिस किसी के घर नहीं जाती। कायनात की वाहिद माँ एक है जिसे जनाबे ज़हरा कहा जाता है हर मजलिस में शहजादी। आज तो मुहर्रम हुसैन करबला में तशरीफ लाए, फुलाद के करीब हुसैन अलैहिस्सलाम के खेमे, ज़ैनब ने तड़प के कहा था भाई ये बड़ी अजीब गरीब सरजमीन है, जैसे मैंने इस सरजमीन पर कदम रखा कुछ खाक मेरे सर तक आ गई। बहुत आराम से पढ़ूंगा, एक जुमला है तन्हाई में भी याद आएगा तो रोओगे। मेरे सर तक आ गई, कहा हाँ बहन यही तो करवाला है, ऐ ज़ैनब यही अकबर के बरशी लगेगी, ऐ ज़ैनब यही कासिम पामाल किया जाएगा, ऐ ज़ैनब यही मैं शहीद किया जाऊंगा। नहर के करीब बस हो गई मजलिस, नहर के करीब खेमे लगा दिए गए। हुक्मे यकीन ही आया कि नहर से खेमे हटाओ, अली के शेर को जलाल हो गया, अब्बास हैरान था, मैदान में आए खदे शमशीर खेल दिया कि अगर किसी में हिम्मत हो तो इस खत को पार कर दे। हुसैन ने मंजर देखा मेरे अब्बास को जलाल आ गया।